हेलो गाइस, कैसे हो सब लोग। आशा करूंगा आप सब अच्छे होंगे। अगर आप अच्छे नहीं हो तो मैं भगवान से प्रार्थना करता हूं आप जल्दी से जल्दी अच्छे हो जाओ। तो गाइस यहाँ पर हमारे पास है राजेश रेडियो के टेप है। इसके अंदर हम आईसी डालेंगे। तो इसके अंदर डबल आईसी है 4440। तो इसके एक आईसी की आवाज़ आ रही है बट दूसरी वाली की आवाज़ नहीं आ रही है। तो यहाँ पर मैं आपको चेक करके बता रहा हूँ। हेलो गाइस, कैसे हो सब लोग। मैं आशा करूँ आप सब अच्छे होंगे। गाइस आज हमारे पास ये राजेश रेडियो की एम्पलीफायर आया है रिपेयरिंग के लिए। तो इसके अंदर डबल आईसी है 4440। तो इसके अंदर एक की आवाज़ आ रहा है और एक का आवाज़ नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर मैं आपको एक बार चेक करके दिखा देता हूँ जिससे आपको विश्वास हो जाएगा और आपको पता भी लग जाएगा कि इसके अंदर क्या दिक्कत आ रही है। ठीक है, तो यहाँ पर मैं इसको 12 वाट DC कनेक्शन दे रहा हूँ एम्पलीफायर को। और यहाँ पर हमारी जो लाइट है वो भी आ चुकी है, यहाँ पर आप भी देख सकते हो। ठीक है, इसके अंदर ऊपर ये और यहाँ पर हम मेमोरी सॉकेट लगा देंगे। ठीक है, तो ये हमने मेमोरी सॉकेट लगा दिया है और जो हमारा मेमोरी सॉकेट है वो रन भी हो चुका है। और ये हमारा एक छोटा सा स्पीकर है, 4 इंची स्पीकर, यहाँ पे आप दे सकते हो। तो यहाँ पर मैं आपको चेक करके दिखाऊंगा कौन सी AC चालू है कौन सी बंद है। ठीक है, तो ये वाइट वाला वायर लगा रहे हैं स्पीकर के हम दोनों। तो वाइट वाले में आवाज़ आ रही है और ग्रीन वाले में चेक करेंगे आवाज़ आ रही है नहीं आ रही है। ठीक है, तो ग्रीन वाले में यहाँ पर आप दे सकते हैं एम्पलीफायर हमारा चालू है बट कोई भी आवाज़ वगैरह नहीं आ रही है, यानी कि जो हमारा ग्रीन वाली सेक्शन की IC है वो ख़राब है। तो जल्दी से हम इस एम्पलीफायर को खोल लेंगे जल्दी से और इसके अंदर देखेंगे क्या ख़राबी है। ठीक है, मैं इसको खोल लेता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर हमने इस एम्पलीफायर को खोल लिया दोस्तों। अब जो इसकी जो प्लेट लगी हुई होती है IC वाली, इसको हम जल्दी से खोल लेंगे पीछे से। ठीक है, तो ये बहुत ही ईजी तरीके से खुल जाएगा। स्क्रू ड्राइवर तो यहाँ पर जो इस प्लेट की दोनों स्क्रू थे वो हमने खोल लिए और खोलने के बाद यहाँ पर 2 IC लगी हुई है 4440। ठीक है, तो इस IC के ऊपर एक शीट लगी होती है जिसको हीट सिंक शीट बोलते हैं, जिससे IC गर्म ना हो। उसको भी हम खोल लेंगे जल्दी से। दोनों स्क्रू पे इस पे लगे हुए हैं, इनको भी खोल लेंगे हम। और इनके बाद इसके अंदर 2 IC होती है 4440 की दोस्तों, मैं आपको दिखाऊंगा और वो हम चेंज करेंगे। अगर आपको चेंज करना नहीं आता है IC वगैरह तो आप इस वीडियो को देख के सीख सकते हो, क्योंकि इसके अंदर हम बहुत ही ईजी वाला काम करेंगे। ठीक है, दोनों IC देख ही सकते हो आप, एक ये वाली और एक ये वाली। तो जब हमने चेक करा था दोनों वायर को, ये IC के वायर हैं बाहर निकले हुए। ठीक है, वाइट और ग्रीन। तो वाइट IC चालू है हमारी, यानी कि ये जो IC है यहाँ पे आप देख सकते हो, इसके अंदर 2 सेक्शन है। ठीक है, ये बीच में ग्राउंड जा रहा है प्लेट के अंदर, और ये वाला जो सेक्शन है ये हमारा हो गया है एक IC का, और ये वाला सेक्शन है दूसरे IC का हो गया है। तो यहाँ पर हमारा जो वाइट वाली IC है वो चालू है बट जो ग्रीन वाली IC है वो हमारी ख़राब है। तो यहाँ पर इस IC को आप सोल्डरिंग डी सोल्डरिंग वायर से भी मदद से भी निकाल सकते हो, या फिर ये पंप आता है मार्केट के अंदर, इसको भी आप ला सकते हो। इसको जैसे आप यहाँ पे आयरन लगाओगे और इसको जंप करोगे तो जो सोल्डरिंग मेल्ट होगा वो उसके अंदर चला जाएगा और IC आराम से निकल जाएगी। या फिर बहुत ही इजी तरीका जो कि मैं यूज़ करता हूँ, आपको एक कटर लेना है। कटर लेने के बाद जो IC ख़राब है उसको कट कर लेना है। ठीक है, उनकी पिन सभी को कट कर लेना है आपको, जैसे मैं कर रहा हूँ ना, इस तरह से आपको कट कर लेना है गाइस, इस तरह से। ठीक है, आराम से कट करना है और कट करने के बाद इस तरह से IC को घुमाना है तो जो IC है वो बाहर निकल जाएगी। तो यहाँ पर IC का नंबर भी आप ही देख ही सकते हो, इसके अंदर क्या लिखा हुआ रहा है 4440 डबल IC, यानी कि IC है 4440 है जो कि ख़राब हो चुकी है। तो इसको हम साइड में रख देंगे और जो बाकी के पिन IC के बच रहे हैं उनको साफ़ कर लेंगे। साफ़ कैसे करना है, बहुत ईजी तरीका है। ये आपको सोल्डरिंग आयरन दिख रहा है आपको, इसको थोड़ा सा हमें पेस्ट लगा लेना है। ठीक है, ये पेस्ट लगा लेना है और यहाँ से हमें थोड़ा सा पेस्ट लेना है और IC के सभी पिनों पे लगा देना है। जो हमने IC निकाली उसी पे ये इस तरह ज़रा सा लेना है और यहाँ पे सभी पिनों पे अच्छी तरह से अप्लाई कर देना है, जिससे जो सोल्डरिंग है पिघले और आसानी से जो पिन वगैरह है IC को निकल जाए। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर मैं सभी पे कर देता हूँ इस तरह से।
ये देख सकते हो आप। ठीक है दोस्तों, इस तरह से सभी पिनों पे आपको पेस्ट लगा देना है। और उसके बाद आपके पास एक ब्रश होगा, या फिर आपके पास ब्रश नहीं है तो आप डीसोल्डरिंग वायर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। मैं आपको दिखा रहा हूँ, हमारे पास डीसोल्डरिंग वायर है, ये आप दे सकते हो। ये मैकेनिक का है, आप फिर कौन सा भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हो, बट मैकेनिक मेरे हिसाब से बहुत ही बढ़िया है। ये लेंथ है 1.5 mm और जो वायर है इसका है 2.0 mm का। ठीक है, ये आपको यूज़ करना अच्छा है, बहुत ही बढ़िया है आईसी वगैरह निकालने के अंदर। यहाँ पर हमें इस तरह से पकड़ लेना है इसको। ठीक है, मैं थोड़ा सा जूम करूँगा आपको अच्छी तरह से दिखाने के लिए। और सभी आईसी पे घुमा देना है इसको आयरन से, जिससे डीसोल्डिंग होकर आईसी सब निकल जाए, जो पिन वगैरह है वो निकल जाए। यहाँ पर आप देखोगे कैसे हम निकालते हैं इसको, वीडियो में बने रहो। ये देख सकते हो आप, बिना किसी झंझट के काम हो रहा है अपना। ये बहुत ही ईजी तरीका है, ये इस तरीके से छोटा बच्चा भी आईसी निकाल लेगा, चाहे कितने ही पिन वाली आईसी हो, 12 पिन वाली, 15 पिन वाली, बिना किसी प्रॉब्लम के। देख सकते हो मैं कैसे निकाल रहा हूँ दोस्तों वीडियो के अंदर। आप वीडियो को यहाँ तक देख रहे हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना, क्योंकि वीडियो से आपको लाइक करने से क्या होगा कि जो हमारा नया वीडियो है वो जल्दी आपके पास आ जाएगा। और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को भी प्रेस कर देना दोस्तों, भूलना मत। ठीक है, तो यहाँ पर हमने सभी पिनों को अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है। ये देख सकते हो आप, बिना पिन उखड़े। बहुत सारे बंदे क्या होते हैं, टेक्नीशियन आईसी निकालने के चक्कर में जो पिन है उनको भी वो ख़राब कर देते हैं पूरी, मतलब जो प्लेट की पिनें वगैरह पूरी प्लेट की ऐसी की तैसी कर देते हैं। इससे अच्छा ये वाला तरीका अपनाओ और सामने वाला का भी फ़ायदा करवाओ। ठीक है, इससे बहुत ही बढ़िया रहेगा। ये देख सकते हो आप, बहुत ही अच्छी तरीके से जो सभी पिनें वो साफ़ हो गई हमारे आईसी की। इस तरह से साफ़ करना है आपको, ये देख सकते हो आप। ठीक है, उसके बाद कटर की मदद से आपको इसको घुमा लेना है और ये सभी पिनें निकाल लेना है, जैसे कि मैं निकाल रहा हूँ। देख सकते हो आप, ये बहुत ईजी तरीके से सभी पिनें निकल रही है बिना किसी झंझट के। ये देख सकते हो आप। ठीक है, तो यहाँ पर आप देखेंगे सभी पिनें हमारी साफ़ हो चुकी है अच्छी तरह से। मैं आपको दिखाऊंगा कैमरे के अंदर अच्छी तरह से आपको दिखे, ये आप देख सकते हो सभी पिनें अच्छी तरह से प्रॉपर साफ़ हो चुकी है। अब हम लगाएंगे इसके अंदर नई आईसी। तो आईसी लगाने के लिए कुछ नहीं करना है आपको, मार्केट में आईसी मिल जाएगी। ठीक है, ये आईसी आप देख सकते हो, इसका नंबर है 4440 डबल आईसी है। ये भी जो हमने पुरानी वाली आईसी निकाली थी, ये वाली सेम है दोस्तों दोनों आईसी। तो इसको हम लगाएंगे, पहले जो इसकी पिन वगैरह है एडी उनको सही कर लेंगे। और यहाँ पे हम इसी तरह से जो ये दोनों छेद है और यहाँ पर जो आईसी के छेद हैं इनको मिलाप करके मिलाना है और आईसी को लगा देना है। देख सकते हो यहाँ पे बहुत ही अच्छी तरीके से। ये ठीक है, जोन सी पिन अपने अंदर वाले छेद में नहीं बैठ रही है तो आपको लेना है चिमटा, और चिमटा लेके इस तरह से सभी आईसी को फिक्स कर देना है, जिससे आईसी अपनी जगह फिक्स बैठ जाए। ये आप देख सकते हो। ठीक है, अच्छी तरह से आईसी को हमने बिठा दिया है, छेद के अंदर मिलाप भी कर लिया है। ये अब हम यहाँ पे सोल्डरिंग कर लेंगे। सोल्डरिंग कैसे करना है आईसी को, अब सोल्डरिंग की बात होती है। आईसी निकाल ली अपन ने, अब आईसी लगाने के लिए सोल्डरिंग वायर लेना है और आयरन लेना है और यहाँ पे मार देना है जहाँ पे हमें सोल्डरिंग करना है, इस तरह से। ये देख सकते हो आप। ठीक है दोस्तों, बहुत ही अच्छा तरीका है ये आईसी निकालने का, लगाने का। बट पहले फाइंड कर लेना आईसी ख़राब है या नहीं है। ये नहीं होना चाहिए आईसी चालू है और आपने ख़राब समझ के आईसी को बाहर निकाल दिया और फिर वो आईसी काम नहीं आएगी। कटर से अगर आप आईसी निकालोगे कट करके तो फिर वो आईसी आपके कोई काम की नहीं है, चाहे वो ख़राब हो चाहे वो चालू हो। ठीक है, तो इसलिए जो बंदे ज़्यादा काम वगैरह करते हैं, जिनको पता होता है आईसी ख़राब हुई या नहीं हुई,
अगर आप चाहते हो तो आईसी पे हाथ लगा देना। जो आईसी ज़्यादा गर्म हो रही है यानी कि वो आईसी ख़राब हो चुकी है, इसीलिए वो गर्म हो रही है, शॉर्ट हो गई हो। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने सभी को सोल्डरिंग कर लिया है, आपको अच्छी तरह से दिख रहा होगा। बहुत ही बढ़िया तरीका लगा मेरे को ये भी। ठीक है, अब हम चेक करेंगे इसको। तो चेक करने के लिए यहाँ पर हम इसको 12 वाट डीसी कनेक्शन देंगे। दोस्तों बैकग्राउंड में थोड़ा सा नॉइस आपको दिख रहा होगा, तो कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा सा आप एडजस्ट कर लेना यार, इतना तो आप कर ही सकते हो मेरे लिए। ये लाइट आ चुकी है दोस्तों, और यहाँ पर हम कौन सी वाली आईसी डाली, वाइट वाली, तो हम वाइट वाली चेक करेंगे। ये वाली जो आवाज़ नहीं आ रही थी वो आवाज़ आ रही है, नहीं आ रही। ये हमारे पास एक स्पीकर है छोटा सा, यहाँ पे मैं रख देता हूँ इसको। ठीक है, और इसको हम चेक करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आईसी है जो हमारी चालू हो गई है, जो हमने नई डाली थी, वर्क कर रही है। और यहाँ पर स्पीकर में आप एफएम की आवाज़ भी सुन सकते हो, मैं आवाज़ बढ़ा रहा हूँ, आप दे सकते हो इसके अंदर। ठीक है, वीडियो में आपको नहीं दिख रहा होगा, मैं आपको आवाज़ बढ़ा के दिखाता हूँ। USB driver mode. तो यहाँ पर दोस्तों जो हमने काम करा है बहुत ही अच्छी तरीके से सफल भी हो चुका है। अब हम ग्रीन वाले आईसी भी चेक कर लेंगे। ठीक है, इसके अंदर एक आईसी ख़राब थी, एक आईसी चालू थी, तो यहाँ पर हम एक बार ग्रीन वाली आईसी भी चेक करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों जो हमने ग्रीन वाले आईसी डाली थी पूरी तरह से हमारी वर्क कर रही है, दोनों आईसी ओके हो चुकी है। इस तरह से अगर आप आईसी वगैरह का डालना चाहते हो तो आप इस वीडियो को देख के सीख सकते हो। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताना, वीडियो को एक लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं दूसरी वीडियो में, टेक केयर, बाय बाय।